और ये बातें वाकई में याद करने के लिए पिछले सत्र में ये जो दो आदमी थे उनमें से किसी एक ने कहा था कि आचार्य अपने आचरण से बच्चों को शिक्षित करते हैं और ये चीजें आज भी कहीं ना कहीं आई। आज की जो बातें जो मैं याद रख पाऊंगा वो चीजें ये है कि अगर लाइफ में सभी है तो प्रगति है। स्कूल का जो हमारा सफर रहा है अपने समापन की अंतिम कड़ी में है और हम आप सभी प्रतिभागियों का भी तहे दिल से धन्यवाद देते हैं कि आपकी ये जो सुव्यवस्थित पार्टिसिपेशन रही वाकई में हमारे लिए ये मेमोरेबल मोमेंट है। कहते हैं ना कुछ चीजें ऐसी होती हैं और लाइव सेशन जो अभी आज तक जितना भी सेशन हमने पाया वन साइडेड रहता था, बट दिस सेशन वाज रियली एक्सट्राऑर्डिनरी। हर कोई इतनी लाइव तरह से भाग गया, ये हमारे लिए बहुत बड़ा तोहफा है। और विद्यालय परिवार ने हर चीज के लिए, हर व्यवस्था के लिए इसको और हमारी तरफ से हर शुभकामना आप सभी को और विद्यालय परिवार को तहे दिल से emotions can only speak. So I already expressed my emotions for all the attendees, including school family. So I can say only thank you, sir, thank you, ma'am, and thank you entire team of BSK. Thank you. आप सभी मेरी छोटी बड़ी फैमिली जैसी है, आप सभी को पुनः हम हार्दिक स्वागत करते हैं और इसके साथ हम लोग आज की विदा लेंगे कि हम लोग पुनः फिर मिलेंगे।